आई होप यू ऑल डूइंग वेल प्लीज गॉड। आज मॉर्निंग थोड़ा लेट हो गई है, 7:30-6 बजे उठे यार। अब चलते हैं, थोड़ा जानवरों का हो जाए, ठीक है। सबसे पहले पानी पिलाते हैं। आप ही आगे पानी पीने चलो। चीख चीख चीख, हाँ हाँ हाँ, चीख चीख चीख। मोटर पर ही गई, बंद हो गई माशाल्लाह। बड़े मजे से चाट रही थी। अपना पानी पिला दिया हमने जानवरों को। अब तो चोगा शुगा डाल दिया।